बातों से कभी शर्म नहीं करनी चाहिए। नंबर 1, पुराने कपड़े पहनने से, क्योंकि कपड़े इंसान का मूल्य नहीं बताते। नंबर 2, गरीब साथियों से, क्योंकि दोस्ती दिल से होती है, दौलत से नहीं। नंबर 3, अपने बूढ़े माता पिता से, क्योंकि वही हमारे सबसे बड़े आशीर्वाद हैं। नंबर 4, मेहनत वाले काम करने से, क्योंकि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। याद रखो, शर्म करो बुरे कर्मों से, इन 4 चीजों से नहीं।